Good morning, students. Open your English book, page number 14. Page number 14. Sound of A B ab. आज हमने कौन सा साउंड करना है? A B abs. ओके. C A B cab. G A B gap. D A B dab. नेक्स्ट देखो, रीड अलाउड. यहाँ पे जो रेड कलर के हाईलाइट किए गए हैं आपने उन्हें अच्छे से रिवाइज करना है. ओके. आई लाइक टू राइड इन अ कैब. यहाँ पे कौन सा वर्ड दिया गया है? CAB कैब. आई लाइक इट व्हेन द ड्राइवर लाइक्स टू कैब. यहाँ पे देखो GAB गैप. व्हेन आई ग्रो अप आई विल बाय color it with yellow, red dab. DAB dab. I will talk as I drive